आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री। स्टडी क्लोज पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम स्लीप पे लेक्चर लेंगे, सोने पर लेक्चर लेंगे। एक अच्छा आर्टिकल है। तो बात करेंगे कि भाई सोने से क्या क्या बीमारियाँ हो सकती हैं, और बेसिकली हम 6 क्वेश्चंस आंसर करेंगे। मिथ्स जो है वो बस्ट करेंगे स्लीप को लेकर। ठीक है ना, क्योंकि देखिए नींद सबसे इंपॉर्टेंट होती है गुरु, आपकी हेल्थ के लिए, फॉर एवरीथिंग। और अगर आप सही नहीं सो रहे हैं तो प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़ा सा सतर्क हो जाइए। तो 6 चीज़ें जो अक्सर हम गलत समझते हैं नींद के बारे में। तो सबसे पहले तो, क्या हम अपनी बॉडी मतलब लेस स्लीप ले सकते हैं? देखिए, एक्चुअली में अगर आप सही नींद नहीं ले रहे हैं तो आपको हाई ब्लड प्रेशर से लेकर टाइप 2 डायबिटीज, डायमेंशिया, इरिटेबल, लैक्शियसनेस, सब कुछ हो सकता है। आपका पेट भी खराब हो सकता है, क्योंकि रात में ही आपकी बॉडी जो है वो रिकवर होती है। ठीक है। और बहुत लोग बहुत कुछ ट्राई करते हैं, पता नहीं क्या क्या ट्राई करते हैं, अलग अलग तरीके होते हैं, कुछ तो खतरनाक होते हैं, आप समझ ही रहे हो। लेकिन हमको समझना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म स्लीप डिप्रेवेशन, अगर आप बहुत लंबे समय तक नहीं सोते हैं तो आपको आपकी बॉडी एडजस्ट हो जाती है। ठीक है ना, इवेंचुअली आपकी बॉडी जो है वो एडजस्ट हो जाती है। अब आप नींद कम है तो आप क्या करेंगे? नींद आ नहीं रही है, कॉफी पी लेंगे, या हो सकता है लेट नाइट एक्टिविटीज जो है वो स्किप कर दें। मतलब एक तरीके से लेस स्लीप को कोप करने के लिए आप कुछ भी बहुत कुछ कर सकते हैं, राइट। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने अपनी बॉडी को ट्रेन कर लिया है। मतलब एक तरीके से भाई देखो, लेस स्लीप के लिए आपकी बॉडी एडजस्ट हो जाएगी, लेकिन उसके नेगेटिव इफेक्ट बहुत ज्यादा रहेंगे। अब नेगेटिव इफेक्ट क्या रहेंगे? आपकी क्रिएटिविटी खत्म होने लगेगी, भयानक मूड स्विंग्स होने लगेंगे, आपकी मेमोरी जो है वो कम होने लगेगी। तो बात इतनी सी है कि हो सकता है दिक्कत हो जाए। ठीक है, अगर आप बहुत कम स्लीप ले रहे हैं तो यू एक्चुअली कैन नॉट ट्रेन योर बॉडी फॉर लेस स्लीप। अगला सवाल ये है कि क्या जितना ज्यादा सोए उतना अच्छा है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखिए, पुअर क्वालिटी या शॉर्ट स्लीप जो है वो आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, और अगर आप बहुत ज्यादा सो रहे हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है। 2023 की स्टडी बताती है, 5 लाख पार्टिसिपेंट पर बेसिकली ये एक्सपेरिमेंट हुआ था, और बताया कि जो एडल्ट वो 9 घंटे पर डे, मतलब एक दिन में 9 घंटे इज मोर देन इनफ, अगर उससे ज़्यादा सो रहे हैं तो 35% उनके ज़्यादा चांस हैं कि वो रेस्पिरेटरी डिजीज से मरें। आप समझ रहे हो? 2021 की रिव्यू ने एक ये फाउंड किया है कि जो लॉन्ग स्लीपर्स होते हैं, ठीक है ना, बहुत लंबे समय तक जो सोते हैं, टाइप 2 डायबिटीज हाई रिस्क पे होते हैं, उनको टाइप 2 डायबिटीज हो जाए, जो कि 7 से 8 घंटे एक दिन के अंदर, 24 घंटे के अंदर सोते हैं। लेकिन अभी ये अनक्लियर है कि जो स्लीपिंग, मतलब देखिए अभी इस पर कोई रिसर्च नहीं हुई है, यही एक स्टडी थी। स्टिल इट रिमेन्स अनक्लियर कि जो अगर बहुत कोई ज़्यादा सोता है तो उसको हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती है। लेकिन हाँ, लॉन्ग स्लीप जो है वो बहुत अच्छा तो नहीं होता है। ठीक है ना। तो बेसिकली 7 से 9 घंटे इज मोर देन इनफ। एक रात में 7 से 9 घंटे इज मोर देन इनफ। इससे ज़्यादा सोने का कोई मतलब नहीं है, और अपने आप ही आपकी आंखें जो है वो खुल जाएगी। और अगर आपको लगता है कि आप थोड़ा सोना चाहते हैं तो एक स्लीप स्पेशलिस्ट ज़रूर आप उनके पास जाइए। स्लीप रिसर्चर और असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर जेनिफर गोल्डस्माइट ये बताती हैं कि ये स्पेशलिस्ट ना आपकी ये बता सकते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको स्लीप एपनिया है या कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, स्लीप डिसऑर्डर है जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। तो ज़्यादा सोना बहुत अच्छा नहीं होता है। सही सोइए, मतलब जितना आपकी बॉडी को ज़रूरत है उतना ही सोइए। फिर उसके बाद बहुत लोगों को लगता है कि भाई पूरे हफ्ते नहीं सोए हैं तो एक काम करते हैं, सैटरडे संडे पूरा दिन सोते हैं। भाई देखो, आधे घंटे सैटरडे को सो रहे हो या पूरे दिन सैटरडे को सो रहे हो, आधे घंटे दिन में सो रहे हो, तो इसका कोई मतलब नहीं है। ठीक है ना, कोई भी मतलब नहीं है। अब एक्सपर्ट कहते हैं कि इससे कोई लॉस भी नहीं होता है, लेकिन अगर आप वीकेंड में घंटों तक सो रहे हो तो इट्स अ साइन दैट यू आर नॉट गेटिंग इनफ रेस्ट ड्यूरिंग द वीक। ठीक है, यानी कि वो वीक, देखिए क्या होता है कि आप लॉस्ट स्लीप को, ऐसा नहीं है कि आप एक दिन ज्यादा सोए तो आपकी नींद पूरी होगी पिछली वाली, नहीं ऐसा नहीं होता है। ये एकदम बिल्कुल, ये हाँ ये एकदम सही है कि जैसे मान लीजिए कि आप पूरे हफ्ते थके हुए, जैसे होता है ना शादी के दिन पूरी रात थके हुए होते हैं फिर अगले 2 दिन सोते हैं, तो हो सकता है आप हफ्ते भर सो, तो उसका ये साइन है। अगर हफ्ते में आप ज्यादा सो रहे हो
तो आपकी बॉडी को रेस्ट नहीं मिला है। ये डॉक्टर थॉमस कैलकर्नी बताते हैं, जो स्लीप इंस्टीट्यूट एट नॉर्थवेल स्टेलिन आइलैंड के प्रोफेसर हैं। और अगर आप 7 घंटे सोते हो, मान लीजिए आप 7 घंटे सो रहे हो, 6 घंटे आप मंडे टू फ्राइडे और 7, 8 या 9 घंटे तो एक तरीके से मान लीजिए कि 7 घंटे की नींद जो है आप मिस कर रहे हो। 6 घंटे अगर आप सो रहे हो और अगर आप 7 घंटे की नींद है, तो यानी कि पूरी एक दिन की स्लीप आपकी मिस हो गई। और एक बार सैटरडे आया तो आपको लगा कि चलो पूरा इस दिन सो जाए, तो इसको स्लीप डेट कहते हैं और इससे कोई मतलब नहीं है। यानी कि आपको जितनी नींद चाहिए वो आपको मिल नहीं रही है, लेकिन सैटरडे संडे आप ज़्यादा सो के सोच रहे हो कि ये हमने रिकवर कर लिया। तो 7 घंटे की स्लीप, या अगर आपको अपना जो कंप्लीटली डेट रीपे करना है, तो बेस्ट यही है कि आप दिन भर सोइए, ठीक है ना। मतलब दिन भर इन द सेंस की रात भर सोइए, अच्छे से सोइए, क्योंकि लॉजिकली पॉसिबल नहीं है कि आप वीकेंड पे अपनी स्लीप जो है वो पूरी कर लो, या आपको लग रहा है कि पूरे हफ्ते मैं सोया नहीं अच्छे से, डेड साइकिल मेरी पूरी हो जाए। ऐसा कुछ भी नहीं है। ओके, सो बेस्ट यही है कि आप 15 मिनट थोड़ा सा पहले जाइए, या 15 मिनट अगली, ऐसे करते रहिए। मतलब जितनी जल्दी सोएंगे उतना अच्छा है, ठीक है। आप अपने हिसाब से, अपने टाइम टेबल के हिसाब से डेली अच्छी नींद लेने की कोशिश करिए। उसके बाद बताते हैं कि कुछ लोग रात में काम करते हैं, ठीक है। अब कुछ लोगों को लगता है कि यार मैं रात में जग रहा हूँ, ऐसा तो नहीं कि मैं सो नहीं रहा हूँ या मेरी पुअर स्लीप है। तो कुछ लोग सुबह 3 बजे जो है वो बाथरूम, जैसे भाई हर कोई है, मैं भी, मतलब एक बार मैं उठता हूँ रात में, तो सुबह स्लीप साइकिल्स होती है बेसिकली, आपको पता है ना, रेम साइकिल लास्ट होती है उसकी, जिसमें आपको सपने आते हैं, 4 स्टेजेस होती हैं। तो सुबह 3 बजे अगर मान लीजिए आप बाथरूम, तो हो सकता है डिसरप्टिव हो कि यार ये क्या हो गया, यार मैं अच्छा खासा सो रहा था, क्यों उठ गया। बट एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पूरी स्टेजेस पूरी करनी है। समझ रहे हो, जो 4 स्टेजेस होती हैं वो पूरी हो गई। लास्ट स्टेज में सपने आते हैं, सपने देख के उठे, यानी कि आपकी लगभग स्टेज पूरी हो ही गई हैं। तो वेरियस स्लीप स्टेजेस होती हैं, ठीक है ना। और कई बार जो शिफ्ट्स होते हैं वो ब्रीफ अवेकनिंग्स उसमें हो सकती है, ठीक है। तो बहुत लोगों का ये मानना है कि आप जो अपना हेड है, यू शुड ले योर हेड डाउन ऑन द पिलो, और तुरंत आप सो जाएं, और उसके बाद आप रात में ना जगें। तो डॉक्टर गोल्डश्मिट कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, दैट्स नॉट स्लीप, ये कोमा है कि आप एकदम भी रात में ना जगें। याद रखिएगा कि अगर आप 15 या 20 मिनट भी लेते हैं नींद, मतलब तब आती है, बेड में आप जाते हो और 15-20 मिनट बाद भी नींद आती है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हो सकता है आपको नींद बहुत देर तक ना आए, आप इधर उधर करवटें ले रही हूँ, ठीक है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है ना। बस यही है कि आप सोइए, अच्छे से सोइए, मेडिटेट करिए, अपने माइंड को काम करिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एक बार आप स्लीपी फील करें, सो जाइए। और अगर आप बीच में उठ रहे हैं तो परेशान मत होइए, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ग्रॉगिनेस कंसर्निंग नहीं है। अब इसका मतलब क्या होता है कि जैसे बहुत लंबा नैप लिया या डीप स्लीप में जब आप गए, तो आपको लगता है ना कि जब आप उठते हो तो डिसओरिएंटेशन, एकदम मतलब लगता है बेहोशी की हालत है, या अजीब सा लगता है, ऐसा बेहोशी बेहोशी सी लगती है, समझ नहीं, सर चकराता है। अब टेम्पररी हो सकता है कि आपका कॉग्निटिव परफॉर्मेंस जो है, या बहुत थका आप महसूस करते हो, तो हो सकता है टेम्पररी जो है वो थोड़ा सा आपकी कॉग्निटिव परफॉर्मेंस जो है वो हैम्पर हो, या फिर आप बैड मूड में हो। बट कोई दिक्कत नहीं है, दैट इज़ नॉर्मल। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि इसको स्लीप इनर्शिया कहते हैं, है ना। बस ये है कि यू डोंट जस्ट वेक अप ब्राइट आइड एंड बुशी टेल्ड। तो सीडीसी के हिसाब से स्लीप इनर्शिया जो है वो आधे घंटे तक हो सकता है, आधे घंटे से 2 घंटे, मतलब आधे घंटे भी हो सकता है, 2 घंटे भी चल सकता है, मैक्सिमम इतना ही रहता है। उसके बाद आप यू आर बैक टू नॉर्मल। और अगर आप स्लीप डिप्राइव्ड हैं तो फिर आपका दिमाग खराब होगा, यानी कि फिर आप लंबे समय तक परेशान रहेंगे, ठीक है ना। तो उसमें स्लीप डिप्राइवेशन होता है, तो स्लीप एड्स या कुछ मेडिकेशन जो हैं उसकी वजह से भी आप बहुत ज़्यादा थका हुआ महसूस कर सकते हो सकता है आपका स्लीप एनर्जी लंबे समय तक चले। तो इसको मैनेज करने के लिए डॉक्टर गोल्डश्मिट कहते हैं कि थोड़ा सा घूम लीजिए, है ना, सनलाइट ले लीजिए, थोड़ा सा आधे घंटे तक धूप में बैठ लीजिए, तो बेटर रहेगा, क्योंकि ग्रॉगिनेस अपने आप ही चली जाती है। और आखिरी में हम खर्राटे लेते हैं, तो परेशान मत होइए, दैट्स नॉट हार्मफुल। क्योंकि न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल है, तो उसमें बताया कि करोड़ों अमेरिकन लोग और करोड़ों भारतीय लोग भी खर्राटे लेते हैं। इट्स नॉट ऑलवेज अ बैड साइन, ठीक है ना। फ्रीक्वेंट लाउड और डिस्टरप्टिव स्नोरिंग जो है ये कई बार ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का साइन होता है, लेकिन कॉमन फॉर्म ऑफ स्लीप एपनिया जो है तब होता है जब आपका थ्रोट टिश्यू और जो टंग है मसल रिलैक्स करते हैं और आपके एयरवे को ब्लॉक करते हैं। तो कुछ ग्रुप्स इंक्लूडिंग मेन एंड जो पोस्ट मेनोपॉजल वुमेन है,
जो लोग मोटे हैं, स्मोकर्स, ड्रिंकर्स, मिडिल एज्ड हैं, वो थोड़ा सा इस कंडीशन के रिस्क पे रहते हैं। लेकिन डॉक्टर साजिद बताते हैं कि देखिए, अगर चोक हो रहा है, गैस हो रहे हैं, या फिर आप अपने ही खराटों से उठ जा रहे हैं, तब थोड़ी सी दिक्कत है, लेकिन अदरवाइज स्नोरिंग इज नॉर्मल, तो ऐसी हार्मफुल नहीं है वो। तो आई होप समझ में आया होगा आपको। स्लीप से जो आपके मिथ्स हैं वो बस्ट हुए होंगे और आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। थैंक यू सो मच।